अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल कलीम खान मदा खैर। आज आपको शो कराते हैं जावा मुर्गा, साथ दो मुश्की मादियाँ काले कलर में, माशाल्लाह जावा फुल मौज मस्ती में। वीडियो देखने के साथ साथ लाइक और सब्सक्राइब भी करें। माशाल्लाह जी, शो करें जावे का। साथ ये आगे जी मादी, ये भी तो कुड़े के अंडों पे बैठी हुई है। बहरहाल दाना फिर भी अपने मुर्गे के साथ खाती है। अक्सर अमूमन यह होता है कि मुर्गियाँ दाना खाने के लिए भी नहीं उठती पहले दिनों में। माशाल्लाह, शौक करें।